सब्सक्राइब कीजिए वनहार दवाखाना को और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए इस तरह की लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो से फ़ायदा हो रहा है तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वनहार दवाखाना में तमाम अहबाब को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें, जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे, क्योंकि हम इस तरह के सादे और आसान जो नुस्खे हैं वो आपको बताते रहते हैं इस चैनल पे। आज का जो नुस्खा है वो खांसी के हवाले से है। अगर आपको खांसी है, काफ़ी दिनों से खांसी है, आप ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी जो खांसी है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके लिए आपने करना क्या है कि आपने एक अदद मोटी इलायची जो आपने ले लेनी है। मोटी इलायची तकरीबन हर घर में दस्तयाब होती है, अगर नहीं है तो हर दुकान से आसानी के साथ मिल जाएगी। एक अदद मोटी इलायची के जो बीज हैं वो आपने निकाल लेने हैं और उन बीजों को आपने मुंह में डालकर चबाते रहना है। तकरीबन 5 से 10 मिनट तक उसको आपने चबाना है और उसका जो पानी है वो आपने अंदर जो है ना पीते रहना है। इसको तकरीबन 1 हफ्ते तक आप इस्तेमाल करें। आपकी जो पुरानी से पुरानी खांसी है वो इंशाअल्लाह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का ये जो सादा और सस्ता टोटका था वो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाजमी शेयर किया करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको इस तरह की जो सस्ते और आसान टोटके हैं वो आपको बताते रहें। शुक्रिया।